चलो आज कुछ ऐसा बनाए जो हर जनरेशन के बच्चों ने बनाया हो। कुछ याद आया? इसे बेबी प्रिया ने क्लास 7 में बनाया था और आज मैं इसे रिक्रिएट करने वाली हूँ। इस पेंटिंग को हमारे बचपन का प्यार वाटर कलर से बनाऊंगी। जल्दी से बता दो किस किस ने सनरेज एक छोटी एक बड़ी बनाई थी बचपन में। अरे उन नोकीले पहाड़ को कैसे भूल सकते हैं। ऐसा लगता था जैसे शार्पनर से किसी ने पहाड़ छील दिया हो। और इन्हीं सब के बीच में होता था एक नन्हा मुन्ना सा घर। मैं तो हमेशा ये सोचती थी कि ये मेरा घर है, इसलिए बड़े प्यार से बनाती। घर के पास एक नदी भी तो जाती थी। उसे बनाते हुए इस आर्ट को करती हूँ कंप्लीट और ये रहा इसका फाइनल लुक।